दिवाली से पहले मार्केट्स में पटाखों की दुकानें भी लग चुकी हैं। ऐसे में सोशल मीडिया पे एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में पटाखे की दुकान में आग लगने का मामला सामने आया है। दुकान में अचानक से आग लग गई और तड़ातड़ पटाखे फटने की आवाज आने लगी। आग इस कदर बढ़ गई कि एक के बाद एक धमाके होने लगे, जिससे दुकान का मालिक और कर्मचारी डर कर मौके से फरार हो गए। इस घटना में कथित तौर पर एक महिला घायल हुई थी। आग लगने की खबर मिलते ही सुल्तान बाजार की पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची और दमकल विभाग को सूचना दी। इलाके में लगातार होते धमाकों के कारण तनाव का माहौल बना है। पुलिस प्रशासन की ओर से खास एहतियात बरतने की सलाह दी है।